हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर व्हाट्सएप स्टेटस में साउंड नहीं आ रहा है या वॉल्यूम वाली बटन दबाने पर आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग में आ जाएंगे। इसी सेटिंग्स में आपको भी आना है और अब नीचे आकर व्हाट्सएप को खोजना है। तो गाइस देखिए यहाँ पर है व्हाट्सएप पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का, तो फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्लियर कैच का, इस पर क्लिक करना है और ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। फिर वापस आना है होम स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप वाले ऐप पर कुछ सेकेंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर इस सेटिंग में आ जाएंगे। अब यहाँ से आसानी से फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, देखिए मैंने कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर कैच भी कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही इतना कर लेंगे, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। फिर आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करके स्टेटस प्ले करेंगे तो साउंड आएगा। तो गाइस इस तरीके से ही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।